अनामियों के सभी दर्शकों को सादर प्रणाम। कोरोना के इस दौर में एक चीज़ काफ़ी महत्वपूर्ण हो गई है, स्टीमिंग यानी भाप लगाना। कई केसेस देखे गए हैं कि भाप लगाने के चक्कर में लोगों ने अपना चेहरा ही जला लिया। लोग सही ढंग से भाप नहीं लगा पा रहे हैं, एक बीमारी से ठीक होने के चक्कर में 10 अन्य बीमारियां अपने शरीर में पाल रहे हैं। कोरोना की इस बीमारी में भाप लगाना हालांकि बहुत अच्छी चीज़ है। महर्षि सुश्रुत और महर्षि वाघभट्ट जी के द्वारा बताया गया है कि बीमारियां सिर्फ 3 दोषों की वजह से होती हैं। जो कोरोना चल रहा है, कोरोना एक्चुअली कफ की बीमारी है। तो कफ को ख़त्म करने के लिए आहार के साथ साथ स्टीमिंग भी बहुत ज़रूरी हो जाती है, क्योंकि स्टीमिंग की वजह से कफ थोड़ा पिघल जाता है और हमारा जो रेस्पिरेशन है, हमारा जो पाइप्स हैं वो हमारी खुल जाती हैं और हमें सांस लेने में तकलीफ नहीं होती है। भाप 3 तरह से लगाई जा सकती है। एक तो गर्म पानी से, भगोने में गर्म पानी किया और आपने भाप लगा ली। दूसरा स्टीमर से, आजकल स्टीमर आ रहे हैं, स्टीमर से भी भाप लगाई जाती है। तीसरा नेबुलाइजर से, नेबुलाइजर को मुंह के ऊपर रखा जाता है और उससे भाप निकलती है, वो भाप लगाई जाती है। यदि स्टीमर या नेबुलाइजर है घर पर तो आप उससे भाप लगा सकते हैं। यदि नहीं है तो गर्म पानी की भाप हमें किस प्रकार से लगानी चाहिए। सबसे पहले तो मैं आपको बता दूं, जो लोग बीमार हैं, जिनको कफ की शिकायत है, जो कोरोना से ग्रस्त हैं, उन लोगों को भाप जरूर लगानी चाहिए और लगातार 5 दिन तक भाप लगानी चाहिए। हो सके तो सुबह और शाम भाप लगाए। अगर जो लोग स्वस्थ हैं, जिनको थोड़ी सी गले की खराश है या हल्का फुल्का कफ है, उनको 5 दिन तक सिर्फ रात को सोते समय भाप लगानी चाहिए। जब हम पानी को गर्म करने के लिए रखते हैं तो उसमें थोड़ी सी अजवाइन डाल लेनी चाहिए और वो अजवाइन के पानी से हमें भाप लगानी चाहिए। भाप किस तरह से लगानी है, सही तरीका मैं अभी आपको बताता हूँ। पानी को अपने सामने रखेंगे, वज्रासन में बैठ जाएंगे। वज्रासन में बैठकर एक तौलिया या पतला कपड़ा या चुन्नी, घर पे जो भी चीज़ है, उसको हम इस तरह से पानी के आगे से करते हुए सर पर इस तरह से ओढ़ लेंगे। सर पर कपड़ा ओढ़ने के बाद इस तरह से हम भाप लगाएंगे। 7-8 इंच दूर हम अपना मुंह रखेंगे, ज़्यादा नज़दीक जाने की कोशिश नहीं करेंगे। इस तरह से हम भाप लगाएंगे। कोशिश करें वज्रासन में लगाने की, क्योंकि इससे इफेक्ट 2 गुना हो जाता है। 5 से 7 मिनट तक हमें ये भाप लगानी चाहिए और भाप लगाने के बाद मुंह ढककर शवासन में हमें आराम करना चाहिए। कोशिश करें कि 10-15 मिनट हम हवा में बाहर ना निकलें, सर्द गर्म होने के चांसेस बढ़ जाते हैं। भाप लगाने की वजह से हमारे गले में ड्राइनेस आ जाती है, तो कोशिश करनी चाहिए कि दिन भर एम्पल अमाउंट ऑफ वाटर हमें इनटेक करना चाहिए। ज़्यादा से ज़्यादा हमें पानी पीना चाहिए। कोशिश करें कि 4 से 5 लीटर पानी कम से कम हम दिन में ज़रूर पिएं। वैसे भी आजकल गर्मियां हैं, गर्मियों में ड्राइनेस और डिहाइड्रेशन के चांसेस ज़्यादा होते हैं और यदि भाप आपने लगाई है तो ये चांसेस और ज़्यादा बढ़ जाते हैं। तो इस तरह से भाप लगाएं, अपने आप को स्वस्थ रखें, बीमारियों से बचें। आने वाली वीडियो में फिर आपसे मुलाकात होगी, तब तक के लिए सादर प्रणाम। आरोग्यवान भवतु।